अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं अदनान हाशमी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अदनान हाशमी @शाह की आवाज़। नाज़रीन इकराम, इस वक्त फैसलाबाद का मौसम जो है बहुत ही रंगीन हो चुका है। इस वक्त बारिश फुल आबोताब के साथ एक मरतबा फिर जुमा मुबारक तमाम दोस्तों को और फैसलाबाद की आवाम के लिए। आज फिर एक अच्छा दिन जुमा जो है उसमें रहमतों की बरसात हो रही है जी। इस वक्त बारिश शुरू हो चुकी है। बहुत ज़्यादा गर्मी थी तो माशाल्लाह गर्मी का ज़ोर जो है इस वक्त टूट चुका है। सड़कें गीली होनी शुरू हो गई हैं। तो मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नाज़रीन इकराम अगले व्लॉग में। दुआओं में याद रखिएगा।